फैक्ट नंबर 1, नाशपाती और सेब के बीज में आर्सेनिक होता है जो कुत्तों के लिए जानलेवा हो सकता है। फैक्ट नंबर 2, गाय के पास एक बड़ा पेट होता है जो 4 विभाग में विभाजित होता है, जिससे अलग अलग पाचा के चरणों से गुजारना होता है। फैक्ट नंबर 3, एक अंतियाटर लगभग 6 फुट लंबा होता है, लेकिन उसका मुंह सिर्फ 1 इंच चौड़ा होता है। फैक्ट नंबर 4, नीला व्हेल 20 हाथियों के बराबर भारी होता है और 3 ग्रेहाउंड बस के लंबा होता है। फैक्ट नंबर 5, 700 गायों का एक झुंड एक दिन से कम समय में 1 टन दूध उत्पादित कर सकता है।